एक बार की बात है, एक विशाल हाथी ने शरारतवश एक पेड़ को जोर से हिला दिया। पेड़ पर बसे गौरैया का घोंसला नीचे गिर पड़ा और उसके अंडे टूट गए। गौरैया अत्यंत दुखी हुई और न्याय की तलाश में अपने मित्रों मेंढक, मधुमक्खी और लकड़बग्घे से मदद मांगी। सभी ने मिलकर एक योजना बनाई। मधुमक्खी ने हाथी की आंखों पर हमला कर उसे अंधा कर दिया। इसके बाद मेंढक ने अपनी आवाज से उसे दलदल की ओर बुलाया। हाथी अंधा होकर दलदल में फंस गया और अंततः वहीं उसकी मृत्यु हो गई। सीख: जब छोटे छोटे जीव भी एकजुट होकर कार्य करते हैं तो वे सबसे बड़े और शक्तिशाली शत्रु को भी परास्त कर सकते हैं। सच्ची शक्ति एकता में है।